यह कोलियस का पौधा है। अगर आप अपने छत पर सुंदर पत्तों वाला पौधा खोज रहे हैं, तो इन्हें आप जरूर लगाएं। इसकी खास बात तो यह है कि कोलियस को कटिंग से बहुत आसानी से लगाया जा सकता है और आप इसके सिर्फ एक पौधा से मेरे जैसे कई सारे पौधे तैयार कर सकते हैं।